श्री साईं योगा में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर आकाश लेके आ गया हूँ आपके लिए एक नई वीडियो, जिसमें मैं बात करने वाला हूँ बहुत ही एक कॉमन सी प्रॉब्लम के बारे में, जो कि आप डेली बेसिस पे या डेली लाइफ में किसी के साथ भी फेस कर सकते हैं। उसे हम कहेंगे स्नोरिंग। स्नोरिंग क्यों होता है? स्नोरिंग इसलिए होता है जब हमारे नाक की हड्डी जब थोड़ी डिविएट हो जाती है या नाक की हड्डी बढ़ जाती है, तब हमें स्नोरिंग होता है। नाक की हड्डी बढ़ने के बाद हमारा नाक कुछ इस तरह से हो जाता है, जिसमें हमारा बोलने का जो प्रोनाउंसिएशन है वो भी इफेक्ट पड़ने लगता है। हमारे नाक की नली जो होती है वो छोटी बड़ी हो जाती है। हमारे नाक पे अगर कोई ऐसा टच करे तो हमें बहुत पेन होता है। हमारे सर में भारीपन रहता है, आंखों में भारीपन रहता है और एकदम हमेशा इरिटेट रहता है। हमारे नाक से कभी कभी रनिंग खून भी निकलने लगता है। तो वो सब की वजह से बहुत प्रॉब्लम होता है और हम रात के समय में बहुत जोर जोर से स्नोर करते हैं, जो कि खर्राटा लेते हैं। प्राणायाम और योग में ऐसी शक्ति है कि वो स्नोरिंग और नाक की हड्डी बढ़ने को एक झटके में ठीक कर सकती है। तो चलिए अब हम अपनी एक्सरसाइज और अपने प्राणायाम की तरफ बढ़ेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। पहले आपको अपनी बॉडी को कुछ नॉर्मल तरीके से वार्म अप कर लेना है, जैसे नेक फ्लेक्शन, एक्सटेंशन, ये हैंड रोटेशन, रिस्ट रोटेशन, शोल्डर रोटेशन, इन सब से। और फिर हम अपनी एक्सरसाइज की तरफ, जो अपनी मेन एक्सरसाइज होगी उसकी तरफ बढ़ेंगे। तो पहली हमारी इसमें एक्सरसाइज होगी वो है सर्वांग आसन। मैं आपको करके दिखाऊंगा, उसी तरीके से आपको करना है। सर्वांगासन। सर्वांगासन को हम धीरे धीरे दोनों पैर को ऊपर की तरफ लें। अपने कमर के ऊपर हाथ का प्रेशर देके पैर को और सीधा करें। सांस को धीरे धीरे लेते रहें और छोड़ते रहें। यह हमारे नाक की बढ़ी हुई हड्डी को ठीक करने में सबसे उपयोगी आसन है। यह आसन को हमें 20 से 30 सेकंड तक करना चाहिए ऊपर की तरफ, और इसे कम से कम हम शुरुआत में 10 बार करें। अब हम धीरे धीरे नीचे की तरफ आएंगे। एक बार और करके दिखाएंगे। धीरे धीरे नीचे की तरफ आ जाएं। अब हम दोनों हाथों को रगड़कर फेस मसाज कर लेंगे। हर आसन के बाद हमें फेस मसाज करना बहुत ही जरूरी होता है। अब हम अपनी अगली एक्सरसाइज की तरफ बढ़ेंगे, जिसे मत्स्य आसन बोला जाता है। यह आसन बढ़ी हुई नाक की हड्डी, साइनस, अस्थमा के लिए बहुत ही उपयोगी एक्सरसाइज है। मैं अभी आपको बताता हूँ कि आपको कैसे करना है। अपने पैरों को पद्मासन में लगा लेंगे। अगर पद्मासन नहीं हो पाता है तो आप नॉर्मल भी फोल्ड करके रख सकते हैं। ऐसे आप देख सकते हैं, देख लीजिए। अब इसमें क्या करना है, अपने पैरों को ऐसे रखेंगे। पहले आपको अपने हाथों से आपके हेड को ऐसे पोजीशन कर लेना है। देन अपने दोनों हाथों से अपने अंगूठे को आप ऐसे अच्छे से पकड़ेंगे। फिर स्लोली स्लोली आप नीचे जाने का ट्राई करेंगे। नीचे जाने के बाद आपको इसमें भस्त्रिका प्राणायाम लेना है। मत्स्य आसन करने के लिए मैं आपको सबसे पहले ये बात बता दूं कि अगर जिसे ब्लड प्रेशर की शिकायत है तो वो ज्यादा देर तक होल्ड नहीं करेंगे और एकदम नॉर्मल तरीके से सांस को लेंगे और छोड़ेंगे। मत्स्य आसन में जब आप भस्त्रिका प्राणायाम ले रहे हैं तो आप उसका खास कर ध्यान रखिए कि आपको 50-50 के 3 सेट्स करने हैं। अगर आप 50 के सेट्स अचीव करने में बहुत अच्छे से आपने अचीव कर लिया है तो आप ये करिए कि आप धीरे धीरे आप उसको प्रोग्रेस करते रहिए। जैसे 50 का आपने अचीव किया तो 60-70 ऐसा अचीव करिए। अब हम करेंगे उष्टासन। उष्टासन हमारे खराटे में और बढ़ी हुई नाक की हड्डी में बहुत ज्यादा कारगर होता है। हमें कैसे करना है आप देख लीजिए।
अपने हाथों को आप ऐसे लेके जाएंगे तो डीप ब्रीथ इन करते हुए ऐसे पीछे लेके जाएंगे। अब देख लीजिए, और राइट हैंड आप लेके जा रहे हैं तो आप अपने राइट हील्स को पकड़ेंगे। आपको यही मेंटेन रखनी है, जो ये पोजीशन मैंने आपको बताया यही पोजीशन मेंटेन रखनी है। और आप जब कपाल भाती करें तो 30-30 के सेट्स में करिए, और आप फिर धीरे धीरे आप अपने कपाल भाती पे प्रोग्रेशन कर सकते हैं। इसमें आप खास ध्यान रखें कि आपको सिर्फ नाक से श्वास बाहर की तरफ छोड़ना है। अब हम करेंगे सुप्त वज्रासन। आपको पहले अपने मैट पे ऐसे वज्रासन में बैठ जाना है इस तरह से, और आपको अपने हैंड सपोर्ट से आपको स्लोली ऐसे पीछे की तरफ जाना है, जिसमें आपका हेड इस तरीके से रहेगा और आपके जो हाथ है वो आपके थाइस पे रहेंगे। अब इसमें आपको कपाल भाती लेना है, और वो भी एकदम स्लो तरीके से, एक रिदम मेंटेन करते हुए। देख लीजिए, एक बार आपका ये एक्सरसाइज होने के बाद आप ऐसे नॉर्मल तरीके से पैर को आप अपन ओपन करके आप प्रॉपरली आ सकते हैं। अब आपको इसमें ध्यान देना है कि जब आप कपाल भाती ले तो आप एकदम नॉर्मल रिदमिक मूवमेंट में ले, जिसमें आपका स्लो फास्ट स्टेडी ऐसा नहीं होना चाहिए। आप एकदम नॉर्मल लेंगे, वो आपके अस्थमा और आपके जो स्नोरिंग और जो की है खराटे की आवाज, उसमें आपका बहुत ही कारगर उपाय है ये आसन। और इसे आपको कम से कम 30-30 के सेट्स में करना है। अब आपने देखा कि हमारे योगा के जो सेशन है इस स्नोरिंग और बढ़ी हुई नाक की हड्डी के लिए, वो एक तरफ से खत्म हो चुका। अब हम प्राणायाम की तरफ में फोकस करेंगे। प्राणायाम में अब हम लेंगे पहले कपाल भाती। अगर आपको लगता है कि आपकी नोज और नोस्ट्रिल अगर ज्यादा ड्राई है तो आप अपने जो छोटी वाली उंगली है उस पर 1 ड्रॉप ऐसा बादाम का तेल डाल के अपने नोस्ट्रिल को ऐसे आप उसमें वेट कर सकते हैं। अब इसमें हमें कपाल भाती कैसे लेना है मैं आपको बताता हूँ। एकदम रिदमिक मूवमेंट रहेगा, स्लो एकदम रहेगा, ज्यादा फास्ट नहीं लेना है। ध्यान मुद्रा में हो जाएंगे, अपनी आंखें बंद, और आपको सिर्फ अपनी ब्रीदिंग पे ध्यान देना है। आपको ये ध्यान देना है कि अभी आपने देखा कि मैंने कपालभाति आपको करके दिखाया, आपको इसी प्रकार से करना है, और आपको 50-50 के 3 सेट्स में करना है। अगर आपसे 50 नहीं हो रहा है तो आपसे जितना होता है आप उतना करिए, उतना आप काउंट करके रखिए, और नेक्स्ट टाइम आप उस पर प्रोग्रेस करने की कोशिश करिए। प्राणायाम की तरफ बढ़ेंगे, जिसमें आपको लेफ्ट हैंड से स्टार्ट करना है, जिसमें आपको सिर्फ एक नाक से भस्त्रिका प्राणायाम लेना है। मैं आपको करके बताता हूँ, आपको सेम उसी प्रकार से करना है। चलिए, अभी आपको लेफ्ट हैंड से स्टार्ट करना है। आपको नोज आपके थंब से ऐसे ब्लॉक करना है, जिसमें आपका ब्रीथ इन एंड ब्रीथ आउट साउंड दोनों रहेगा। आप देख लीजिए, यही मूवमेंट आपको एकदम सेम रखना है। आपको एकदम चेहरे पे बिल्कुल स्ट्रेन नहीं लेना है, और आपको एकदम नॉर्मल रिदमिक मूवमेंट से करना है। इसके भी आपको 50-50 के 3 सेट लेने हैं। भस्त्रिका प्राणायाम आपको दोनों नाकों से करना है। ऐसा नहीं कि मैंने आपको सिर्फ एक नाक से बताया तो आप एक ही नाक से करें। अब हम करेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम। आप देख लीजिए आपको कैसे करना है। इस तरीके से आपको अपने थंब को अपने नोज पे ऐसे प्लेस करें, फिर डीप ब्रीथ इन करके, फिर रिंग फिंगर से क्लोज करके थंब को ओपन करके आउट करें। चलिए देख लीजिए आपको कैसे करना है।
आपको पहले एकदम प्रोग्रेशन आपको रखना है, 1 मिनट का टाइमर लगा के आपको 1 मिनट तक लेके जाना है और फिर धीरे धीरे आपको ये 5 मिनट तक करना है। अब हम करेंगे सिंहासन। आपको ऐसे पद्मासन में आ जाना है, आपको थोड़ा सा ऐसे नीज पे आ जाना है। उसके बाद अपने हाथों को ऐसे सपोर्ट देके आपको अपनी जीभ ऐसे बाहर निकालनी है और ब्रीथ आउट करना है थ्रू योर माउथ। इसमें भी आप एकदम एक प्रॉपर रिदम करेंगे, एक प्रॉपर रिदमिक मूवमेंट लेके जाएंगे। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मैं डॉक्टर आकाश आपको अगले वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी।